सोनू की सिस्टर भी आ गई इसकी मदद करने के लिए। ये सोनू की सिस्टर बैठ गई है जेसीबी के ऊपर। और ये देखो छोटे डायनासोर भी आए हुए हैं बड़े डायनासोर की मदद करने के लिए। और ये देखो अभी अंडे निकालेगा इसके बाहर। ये देखो सोनू की बहन अभी जेसीबी के ऊपर बैठी हुई है। ओ नो, ये देखो ये पीछे करेंगे जेसीबी को और ये इसको फिर से। ओ नो, ये देखो वजनी है। ओ नो, जेसीबी कल्टी हो गई। ओ सोनू नीचे आ गया, इसको सीधा करेंगे। ओ ये देखो डायनासोर, छोटे डायनासोर भी मदद के लिए आ गए। ये सीधी हो गई। ओ ये देखो सोनू की बहन भी ऊपर बैठी हुई है। वाह। और ये निकालेंगे अब डायनासोर के अंडे। ये देखो जा रहा है फिर से जेसीबी लेकर सोनू डायनासोर के अंडे निकालेगा बाहर। ये देखो ये फिर से। वाह, ये पकड़ लिया डायनासोर का अंडा एक पकड़ लिया। इसको पीछे लेके आएगा। ओ ये देखो आ गया पीछे, इसको निकाल। ओ ये देखो सोनू की बहन नीचे गिर गई। और ये अंडे रखेंगे यहाँ पर टोकरी में और इसको धोएंगे जाके दरिया में। ये देखो तीनों अंडे रख लिए इसमें। वाह, ये देखो डायनासोर के तीनों अंडे रख लिए और इसको लेके जाएंगे दरिया पर और इसकी सफाई करेंगे। ये जा रही है लेके दरिया में। वाह, ये देखो टोकरी के ऊपर रख के जा रही है दरिया में। ओ ये देखो वो आगे कितने कितने बड़े मगरमच्छ हैं। ये डायनासोर के अंडे खा जाएंगे। ओ नो, ये देखो कितने बड़े बड़े मगरमच्छ हैं। ओ ये देखो दरिया में चले गए अंडे, इसको धोएंगे इधर। ये देखो ओ नो। और ये देखो डायनासोर पीछे पीछे आ रहा है शोर मचाता हुआ। ये हमला करेगा, ये जा रहा है, ये हमला करेगा मगरमच्छ के ऊपर। ओ ये कह रहा मगरमच्छ को मेरे अंडे दे दो। ये देखो मगरमच्छ डायनासोर के अंडे खा रहा है और ये इसकी फाइट हो जाएगी। ये देखो दोनों लड़ रहे हैं।